بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سال صاحب نے بڑی اچھی ماشاء اللہ سورہ حشر کی آخری آیات تلاوت کی, اس میں اللہ کے صفاتی نام ہیں جو اللہ کے, لیکن جو ہمارا ذکر ہے وہ اللہ کے ذاتی نام کا ہے, اللہ اسم اعظم اس کو بولا جاتا ہے. اور صفات جو ہیں وہ اس سے منسلک ہیں, اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں. تو یہ ہے اللہ کے ویسے 99 نام ہیں جو صفاتی جن کو بولا جاتا ہے, اور ذاتی نام جو ہے وہ ایک ہی ہے, وہ ہے اللہ. تو یہ ذکر جو ہے نقشبندی سلسلے میں حضرت خواجہ بہاؤالدین نقشبند بخاری رحمۃ اللہ علیہ آپ سے یہ چلا تھا کہ آپ کو آپ کے پیر و مرشد نے یہ حکم فرمایا تھا کہ آپ لوگوں کے دلوں پہ نقش بند کریں, نقش لگائیں اللہ کا, اسم اعظم کا, اسم ذات کا. تو یہ ایک بہت ہی بڑا انعام اور کہہ لیں کہ اللہ کی نعمت ہے انسانیت کے لیے کہ آج وہ زندہ ہے, ورنہ انسان جو ہے خدا سے بہت دور ہو چکا ہے اور دنیا کے پیچھے بھاگ رہا ہے. یہ دنیا نہ کسی کے ہاتھ میں آئی نہ آنے والی ہے. اللہ تعالی ہماری اپروچ کو اللہ کی طرف خالص کرتے, پیور کرتے, اور مرشد پاک کی صحبت ہمیں نصیب ہو, اور وہاں سے ہی سب کچھ ملنے والا ہے. کہتے ہیں کہ دونوں عالم کی حقیقت ہے انہی کے پیمانے میں. آپ کو اس دنیا کی بھی حقیقت کھل کے سامنے آ جائے گی جب مرد کلندر کے پاس بیٹھو گے. وہ کسی نے بولا کہ نہ بادشاہ کی درگاہ میں نہ اس کی صفحہ میں, جو بات ہے مرد کلندر کی ایک نگاہ میں, اللہ ان کی صرف ایک نظر. یہ کیا معاملہ ہے, یہ کیا فلسفی ہے؟ ان کی جو نظر ہے وہ حقیقت میں خدا ہی کی نظر ہے. وہ اللہ کا نور ان کی نظر سے نکلتا ہے. وہ جو حدیث قدسی ہے نا کہ جب میرا بندہ میرا قرب حاصل کر لیتا ہے, جب میرے ساتھ کلوز ہو جاتا ہے, تو میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں, پاؤں بن جاتا ہوں جن سے وہ چلتا ہے, جن سے وہ پکڑتا ہے, جن کان بن جاتا ہوں جن سے وہ سنتا ہے, اور اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے. تو یہ جو مقام ہے یہ ملتا ہے ان کو, اولیاء اللہ کو, اور آگے یہ مخلوق خدا کی خدمت کرتے ہیں. تو یہ اصل میں جو معاملہ ہے, یہ نفس جو ہے یہ انسان کے ساتھ ہی ہے, قلب کے اندر اس کے ساتھ وہ جوڑا گیا ہے. یہ ہے وہ اصل جو خدا نے سسٹم بنایا, جو جس کو بولتے ہیں جزا اور سزا کا, کہ آپ کو ٹیسٹ میں ڈالا گیا تو یہ وہی ٹیسٹ ہے. یہ آپ کو ایسے چکمے دے دے گا, آپ اگر سچے راہ پہ نکل پڑے ہیں تو آپ کو ایسی سچے راہ کے اندر ہی وہ آپ کو عجیب عجیب چیزیں دکھائے گا اور کہے گا کہ ایسے کر لو, ایسے کر لو, ایسے کر لو. ویئر ایز کہ طریقت کے اندر جب آپ نے, ہاں یہاں تک آپ کی ذمہ داری ہے, یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے, پرائم رسپانسبلٹی ہے کہ یو آر سپوز ٹو سرچ پرفیکٹ شیخ. پرفیکٹ شیخ کی ابھی سمبلس کیا ہیں, آپ کیسے پہچانو گے کہ یہ شیخ جو ہے وہ پرفیکٹ ہے؟ یا تو کوئی آپ کو بتائے, وہی بتائے گا جس نے دیکھ لیا کہ یہ میں نے دیکھ لیا ہے. جیسے ہم لوگ ابھی دنیا کو بتا رہے ہیں کہ بھائی ایک کامل شیخ ہیں
जिनका नाम सज्जन साईं है, आ आओ देखो, हम अलानिया तौर पे कह रहे हैं और बरमला कह रहे हैं, स्पीकरों पे भी, हर जगह ये बताओ लोगों को, आके देखें, और जो आके देख लेता है वो उसका दिल खुद गवाही दे देता है। तो कामिल शेख की जो निशानियां बताई गई हैं उनमें ये है कि वो उसको जब देखें तो आपका दिल जो है वो अल्लाह की तरफ माइल हो जाए, अल्लाह की तरफ मुतवज्जो हो जाए, ये सबसे बड़ी निशानी है उसकी। और मेरे मुर्शिद की तो जो है वो मिसाल ऐसे है कि जो जो लोग गए हैं, अब मैं अपने आप से किसी को ज़्यादा गुनाहगार नहीं समझता इस दुनिया में, इवन कि उनके दिल जो हैं वो खुदा से जुड़ गए हैं, वो आप वो देखने के लिए गए हैं कि चलो जी देखें, आज वो खुलफा हैं हजूर के, खलीफा। वो शौकत साहब ने तबलीग की उनको, आज अकरम साहब को, तो उन्होंने कहा जी कि आपके पीर को देखेंगे हम जाके। आज अकरम साहब आजकल खलीफा हैं, छोड़ा में हमारे गाँव के ही हैं, अफसल साहब वो हजूर के खलीफा हैं, अपॉइंटेड। वो कहते हैं कि आप ठीक है, आपने अपने पीर का बताया हमें, तो हम देखेंगे कि कैसे हैं पीर। और जब पीर को देखा तो फिर पीर से नज़र ही ना फिर सकी, दिल उसी वक्त दिल के अंदर रोशनी होगी, और जब दिल के अंदर रोशनी होगी तो बस फिर और कोई दुनिया में कुछ चीज़ नज़र ही नहीं आई। आज वो खलीफा है, आज वो उस वो हजूर का पैगाम जो है वो फैला रहा है बाकी जगहों पे, जा जा के खुद लोगों को बता रहे, दीवानों की तरह बता रहे, जस्ट लाइक मैड पीपल कि आओ आओ। एक एक बंदा है अल्लाह का इस वक्त इस ज़मीन के ऊपर जो अल्लाह से आपका रिश्ता जोड़ देगा, आपकी ज़िंदगी का मकसद पूरा हो जाएगा। अगर आए हो, जिंदा हो कुछ दिनों के लिए, कुछ सालों के लिए, तो यहाँ से कूच कर जाना है, यहाँ से चले जाना है, यहाँ बैठे नहीं रहना। तो इसलिए इस ज़िंदगी को जो है वो पर्पसफुली गुजारो। तो मकसद जो ज़िंदगी का है, अच्छी ज़िंदगी गुजारना, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। हमें अकल दिया गया है, इसको भी इस्तेमाल करें, अपने रिसोर्सेज भी जनरेट करें, अच्छी जॉब करें, अच्छी इनकम हो आपकी, आप बच्चों को अच्छे तरीके से जो है वो उनका लुक आफ्टर कर सकें, उनकी एजुकेशन दें उनको। ये मुसलमान का जो है वो ये है। आप अपने देख लें अपने वाइजाद को, क्या हज़रत उमर कौन सी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से डिग्री ली थी उन्होंने, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अली शेर खुदा, और ये लोग जो हैं ये किस यूनिवर्सिटी से निकले थे, इनको डिग्रियां कहाँ से दी गई, इनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने से नूर मिला, इनको वो नूर मिला जो इस वक्त आज इस्लामिक दुनिया जिसको बराए नाम की कहते हैं, हम बराए नाम ही रह गए, हमारे सीनों से वो चीज़ ख़त्म हो चुकी है, वही चीज़ आज हमारा मुर्शिद जिंदा कर रहा है लोगों के अंदर। अभी जाके देखो, आप लोग सब गए हो अलाहाबाद शरीफ, आपने देखा है मखलूक खुदा लाखों में दुनिया आती है, वो कितने लोग जज्ब की कैफियत में होते हैं, रो रहे होते हैं, ऐसी कैफियत इस दौर में, इस सदी में, ये कुर्ब क़यामत है, ये क़यामत के करीब का ज़माना है। तो ये सच्चा रास्ता है, इसके ऊपर दिल को सही जो है वो अपने पूरी कोशिश के साथ लगा दें, ताकि बाद में हमें वो अफसोस ना हो कि हमें सच्चा रास्ता मिल गया था लेकिन हम खुद ही उसके ऊपर सही तरीके से अमल ना कर सके। तो अभी नाथ शरीफ के लिए तुसी पढ़ोगे या अंकल पढ़ दें, तुसी पढ़ो फिर नाथ शरीफ। Allah alayhi Rasulullah sallam alayka ya Habibullah wa shifti fi ajal zaban meri فرشت کی آج زبان میری
ਤੇ ਉੱਚਾ ਸ਼ਾਨ ਸਭ ਸੀ ਕਿਬਰਿਆਦ ਚੌਦਾਂ ਤਰਫ ਬਣਾਏ ਜਿਸ ਕੁੰਨ ਕਹਿ ਕੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂਰ ਉਸ ਖੁਦਾ ਗਾਏ ਇੱਕ ਲੱਖ ਤੇ ਚਲੇ ਹਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਅਲਾਮਤ ਦਾ ਸਰ ਅਲਾ ਗਏ ਖਤ ਨਦੀ ਲਗ ਮੇਰੇ ਥਾਂ ਥਾਂ ਦਿਖ ਵੇਖੋ ਮੁਸਤਫਾ ਤੇ ਮਲਖ ਗੁਰਮਾਨ ਸਦਬੀਤ ਗਾਣ ਸਨਾ ਖਾਨ ਮੌਲਾ ਦਿਲ ਰਾਦਾਏ ਸੋਨਾ ਸ਼ਾਨ ਇਸ ਖੈਰ ਵਰਾਦਾਏ ਰੱਬ ਦੇ ਹਬੀਬ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਨੇ ਨਰਾਜ਼ੀਆਂ ਰੱਬ ਦੇ ਹਬੀਬ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਨੇ ਨਰਾਜ਼ੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਸੁਖ
ਅੱਖੀਆਂ ਦੀਦਾਰ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਨੇਰੀਆਂ ਦੂਰ ਮਦੀਨਾ ਦਿਸੇ ਦੇਖਣ ਲਈ ਅੱਖੀਆਂ ਭਲਾ ਕੋਈ ਅੱਖੀਆਂ ਨੇ ਇਹਦੀ ਅੱਖੀਆਂ ਭਲਾ ਕੋਈ ਅੱਖੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾਲ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜੁੜਦੀਆਂ ਨੇ ਜੁੜ ਜਾਣ ਭਲਾ ਜੇ ਸਵਾਰੀ ਉੱਥੇ ਲੱਖ ਕਦੀ ਮੁੜਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਦਾਮਨ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਪਕੜਿਆ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗਲਤੀ ਤੁਰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਅਮਰ ਜਿੰਨਾ ਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮਲਾ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਦੇਰੀਆਂ ਖਦੇਰੀ ਰੁੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸੁੱਖੀਆਂ ਦੀਦਾਰ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਨੇਰੀਆਂ ਦੂਰ ਮਦੀਨਾ ਦਿਸੇ ਜਾਂਦੀਆਂ ਮਦੀਨੇ ਸਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਮਦੀਨੇ ਸਈਆਂ ਸਭ ਦਸਤਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਰੰਗ ਦੇ ਹਬੀਬ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਨੇ ਨਜ਼ਾਰੀਆਂ ਰੱਬ ਦੇ ਹਬੀਬ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਨੇ ਨਜ਼ਾਰੀਆਂ ਦਰ ਤੇ ਬੁਲਾ ਪਵੇ ਛੰਜ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਨੂੰ ਦਰ ਤੇ ਬੁਲਾ ਪਵੇ ਛੰਜ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਨੂੰ ਜਦ ਵੇਖ ਲਵੇ ਆਪਣੇ ਮਦੀਨੇ ਨੂੰ ਜਦ ਵੇਖ ਲਵੇ ਆਪਣੇ ਮਦੀਨੇ ਨੂੰ ਚੁੰਮ ਲਵੇ ਜਾ ਕੇ ਸੋਹਣੇ ਚੁੰਮ ਲਵੇ ਜਾ ਕੇ ਸੋਹਣੇ ਰੁੜਦੀਆਂ ਜਾਰੀਆਂ ਰੰਗ ਦੇ ਹਬੀਬ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਨੇ ਨਜ਼ਾਰੀਆਂ ਵਧੂ ਹਾਏ ਮੁਖੜਾ ان کاملین جو اللہ کے فرینڈس ہوتے ہیں جو اللہ کے دوست ہوتے ہیں ان سے زیادہ سے زیادہ فائدہ کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے اور کس طریقے سے اپنے آپ کو مستفید کر سکتے ہیں آپ ان کی صحبت سے تو اس کے لیے مجھے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ یاد آ رہا ہے کہ آپ جب ممبر پہ تشریف فرما ہوتے تھے تو آپ فرماتے تھے کہ فقیرو میں آپ کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے یہ گلاس ہے پانی کا گلاس ہے جیسے کہ مجھے آپ اس طریقے سے نظر آتے تو یہ کاملین کی شان ہوتی ہے ان کی نظر ہوتی ہے کیونکہ وہ اللہ کے نور سے دیکھ رہے ہوتے ہیں تو یہ نور معرفت ہوتا ہے ان کی جو بصیرت ہوتی ہے وہ آپ کے ان کی ٹائم کے اوپر گرپ ہوتی ہے آپ کا جو پاسٹ ہے آپ کا جو فیوچر ہے آپ کا جو پریزنٹ ہے دے نو ایچ اینڈ ایوری تھنگ اور یہ بلیسنگز ہے نبی اسی لیے نبی بولا جاتا ہے کہ وہ گیو یو دا نالج اباؤٹ دیٹ تھنگ وچ یو ڈونٹ نو جو آپ کا گزر گیا اس کا نبی غیب کی خبریں دینے والا عربک میں نبی اس کو بولا جاتا ہے اور یہ جو اولیاء ہوتے ہیں کہ جو جب نبوت کا سلسلہ بند ہوا تو آگے پھر اولیاء اعظام کا شروع ہوا تو یہ چیز وہی ہے سیم چیز ہے لیکن نبوت کو سٹاپ کیا گیا اور ولایت کو آگے چلایا گیا تو یہ وہی سینے سے وہی علم وہی اولیاء اعظام جو اللہ کے فرینڈس ہیں ان کے پاس ہوتا ہے اور وہ آگے وہی چیز چل رہی ہے اس طریقے سے تو آپ کا ایک واقعہ ہے عیسائیوں کی بستی عیسائیوں کے پادری جو ہیں نا پریسٹ جو ہیں وہ چند اکٹھے ہو کے تو سرکار کے پاس آئے تو شیخ عبد القادر جیلانی آپ کا مقام تو ساری دنیا جانتی ہیں تمام سلاسل آپ سے چلے اور آپ کا ہی فیض ہے سارا آپ نے ادھر سے لیا مدینہ شریف سے تو
वो प्रीस्ट जो थे, जो पादरी थे, जो बिशप्स थे, वो उन्होंने आके तो सरकार को अर्ज की कि हमारा नबी जो था जीसस, वो मुर्दे जिंदा करता था, जो जो डेड बॉडीज हैं उनको वो जिंदा कर देता था। तो आपका जो नबी है, आपके नबी का क्या मौजज़ा है, क्या है वो बताएं हमें। तो आप आशिक रसूल थे, और जब आपने महबूब के बारे में इस तरह की बात उन्होंने सुनी, तो जो आशिक होता है वो तो अपने महबूब में गर्क होता है, तो आपको वो अच्छी ना लगी, तो आप जलाल में आ गए। आपकी जो तबीयत मुबारक है थोड़ी सी बेताब हुई, और आपने फरमाया कि आप लोग मेरे नबी की बात करते हो, मोहम्मद की बात करते हो, तुम मेरे साथ बात करो, मैं एक गुलाम हूँ, गुलामों का गुलाम हूँ सरकार का, मेरे साथ बात करो, मेरे नबी का नाम ना लो अपनी जुबान से। तो क्या तुम्हारा नबी मुर्दों को जिंदा करता था? तो मुझे बताओ किसको जिंदा करना चाहते हो? मैं अब्दुल कादर हूँ, मुझे बताओ मैं किसको जिंदा करना है? वो आए हुए थे इसी मकसद के लिए, वो इसलिए कहते हैं कि बहस मुबाहसे में आपको खुदा नहीं मिल सकता। ये सारे अदब के तकाजे होते हैं, ये इन लोगों के पास से सबसे बेहतरीन तरीके से फ़ायदा लेना है तो चुप हो जाओ, खामोश हो जाओ। उनको उस वक़्त का पता है जब आपकी रूह उस वक़्त आलम अरवाह में थी, और जिस वक़्त उसने आना था इस दुनिया में, और जब जाना है आपने वापस, और कौन सा आपका मुकाम है वापसी का, उससे भी वो आगाह है। और अगर उनकी नज़र आपके ऊपर हो गई तो आपकी भी ये ज़िंदगी बन जाएगी, और आखिरत भी आपको काफ़ी मनाजिल आपकी आसान हो जाएंगी। सरकार ने फरमाया कि चलो आप जलाल में आ गए, तबीयत मुबारक में थोड़ा सा वो आ गया, तो वो एक साथ ही कब्रिस्तान था, तो वहाँ चले गए। तो उन्होंने और ईसाइयों के पादरियों का जो ग्रुप था उसने बोला कि इस कब्र वाले को उठाएं, और उसको वो लिखने वाले उन बुक में जो मैंने पढ़ा उसमें लिखा हुआ था कि उसको 100 years हैज़ बिन फास्ट एट दैट टाइम, 100 साल उसको गुजर गए थे। और सरकार ने फरमाया कि आपका नबी जो है वो जब मुर्दे को ज़िंदा करता था तो वो क्या कहता था? तो उन्होंने आगे से अर्ज की कि वो कहते थे कि कुम बे इज़्निल्ला, कि अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा, और उसको टच करते थे, ऐसे हाथ लगाते थे, और कहते थे कुम बे इज़्निल्ला, कि अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा, ईसा अलैहिस्सलाम। तो आप वो असल में उन्होंने जिस तरीके से बात की थी ना, वो आपके अंदर वो जलाल था, वो जोश था। आपने फरमाया कि आपने उस कब्र वाले को पाँव की ठोकर के साथ आपने फरमाया कि कुम बे इज़्नी अरबी में, कि तू मेरे हुक्म के साथ खड़ा हो जा। देखो अल्लाह के वली का मुकाम, और आशिक़े रसूल का, और मोहम्मद के ग़ुलाम का, कि उसकी नज़र से इंसानों की तकदीरें बदली हैं आज लाखों करोड़ों की, मैंने खुद अपनी ज़िंदगी में देखा। कुम बे इज़्नी आपने फरमाया कि ठोकर मार के उस कब्र वाले को, और वो कब्र फटी और वो बंदा खड़ा हुआ उसमें से, खड़ा हुआ, और वो सरंगी नवाज था, उसने बताया कि मुझे इतने साल हो गए, और उनकी आंखें फटी की फटी रह गई, 100 साल पुराने मुर्दे को जिंदा किया शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह। और वो सारी की सारी बस्ती जो प्रीस्ट थे उधर ही सरकार की इस करामत को देख के, और आपसे तो हज़ारों करामात हैं, आपकी तो वो कश्ती वाली भी एक है, एक बोट जो है वो एक माई साहबा को उस वक़्त कश्तियों वो दरिया था, तो वो बारात चली गई, तो वो वापस वो कहीं दरिया के अंदर वो आ गया, डूब गई। तो वो माई जो थी, माई के बेटे की शादी थी, माई के बेटे की शादी थी, और माई जो थी वो पूरी बारात डूब गई। हाँ, पूरी बारात डूब गई। माई माई थी ना एक ओल्ड वुमन, तो वो
उसके सन की जो है ना वो बारात कहीं जानी थी शादी के लिए, वो जा रहा था फॉर मैरिज शिप में, तो उस वक्त ज्यादा से ज्यादा दरिया को क्रॉस करने के लिए उन्होंने लकड़ी की बोट्स बनाई होती थी और मींस ऑफ मोड ऑफ ट्रेवलिंग जो थे वो उस वक्त पानी के ऊपर तो यही था कि बोट बनाते थे लकड़ी की या किसी प्लैंक वुडन प्लैंक के ऊपर आप क्रॉस करते थे इस तरीके से, इतना एडवांस जमाना नहीं था। तो वो उस वक्त गए वो बोट में, तो वो जिस वक्त दरिया के अंदर गए तो जिसको जो अब तूफान बोलते हैं ये जो आता है अमेरिका में या पीछे टोर्नेडो क्या इसको बोलते हैं वो कहीं आ गए हरिकेन या हाँ वो दरिया के अंदर या कोई इस तरह का उसी के अंदर सब के सब घर को ना खबर कहीं से आई ना पता चला किधर गए। वो माई बेचारी इंतजार करती रही कि भाई मेरा पुत्र जो है दुल्हन लेके आएगा उसकी आगे नस्ल चलेगी, तो वो उस वो आखिर मायूस होगी क्योंकि कोई पता ही नहीं चल रहा था कि क्या हुआ क्या नहीं। फिर किसी ने कुछ अरसे के बाद पता चला जी कि वो उधर से कोई बंदा आया दूसरी साइड से, उन्होंने कहा जी उधर तो कोई बंदा गया ही नहीं, ना कोई बरात आई है ना कुछ ना कुछ। तो फिर इनको पता चला जी कि वो तो गर्क हो गए दरिया में डूब गए होंगे, अंदाजा था कैसे। तो एक माई को वो दुख लाहक हो गया, ना अपने बाप बेटे का वो देखा सेहरा, ना उसकी बीवी ना बच्चे। तो माई बेचारी जो थी वैसे ही पहले ही बूढ़ी थी, तो रो रो के उसका हाल जो है वो बहुत खराब हो गया। तो आग का दौर था, तो किसी बंदे ने आके बताया उसको माई को कि माई तू रो रो के अंधी भी हो गई थी, आंखें भी जाती रही थी उसकी, कि एक अल्लाह का वली है, एक अल्लाह का दोस्त है उधर बगदाद में जो उसके पास। वो कहती मैं कहाँ जाऊँ, मैं यहाँ से वहाँ तक नहीं जा